डीपीएस राजपुरा ने आईडीपी के सहयोग से पंजाब के राजपुरा शहर में पहली बार करियन फेस्ट का आयोजन किया। इस उल्लेखनीय कार्यक्रम ने दुनिया भर से 21 राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालयों को एक साथ लाया गया, जिससे छात्रों और अभिभावकों दोनों को उच्च शिक्षा में असंख्य संभावनाओं का पता लगाने के लिए एक असाधारण मंच प्रदान किया गया। राजपुरा से ब्यूरो चीफ तरुण शर्मा की खास रिपोर्ट। The academics head at DPS Rajpura, Delhi Public School Rajpura, and it is actually overwhelming to see the response, to see the people, to see the children, how much they are learning today. The world has actually broadened, the horizons have broadened, and they know, it is perhaps they know that the world is beyond what they have seen or heard at their own homes. We have children, our own children and many children coming up from different schools, from Rajpura, from Patiala, from Khanna. There are a lot many children who have come here today to benefit from the Career Fest, where we have had over 30 universities come in and guide the children to help them to choose, to start deciding upon their career, upon their option, what they want to become in life. The Career Fest, which is organized by DPS Rajpura today, was truly amazing, and it helped me enhance my horizon depending on all the universities, and also it helped me understand that there's much more to academics, and also there are many universities apart from Canada which provide even better opportunities. Yeah, I want to go abroad, actually mainly Canada, but also I'm thinking of going to another university which provides even better opportunities, and also I visited a few universities which are located in USA, and also I've liked the opportunities they are providing us, like in different fields, fashion designing along with business majors, and also they've given us some brochures, and I really liked the universities I visited today. And we are here at Career Fest at DPS Rajpura. We got to interact with so many universities, international and national universities. We got so much information, and it was really beneficial for us. We got to know about different courses and different things we can opt for in the future in our careers. And from different universities, we got to know about different courses which we have never discovered before. And it was really beneficial talking to them and interacting with them. Thank you. I am Darvisha Raj. Earlier I was thinking of going to abroad for international universities for my further studies, but after the Career Fest as DPS Rajpura, I came to know a lot more about the universities in India, and now I will think again about my decision, because in India the universities are amazing, I guess. जो ये universities आई हुई हैं, क्या प्रोग्राम रखा? हमने करियर फेस्ट रखा था बच्चों को 11th 12th के बाद, और बल्कि आजकल तो 9th 10th से ही बहुत क्लैरिटी की ज़रूरत है कि आगे उन्होंने क्या करना है, और जो चीज़ करनी है उसके लिए क्या एक पाथ बनाना बहुत ज़रूरी है कि उसके लिए हमें ये चीज़ें चाहिए। तो एक गाइडेंस कि क्या क्या आप क्या सब्जेक्ट लेंगे और आप क्या करियर चूज़ कर सकते हैं, और जो करियर चूज़ करेंगे उसके बाद किस यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कर सकते हैं, ये सारी ही चीज़ों के बारे में हमने करियर फेस्ट रखा था। एक्चुअली हमारा कई टाइम से चल रहा है, हम वन ऑन वन काउंसलिंग भी कराते हैं अपने बच्चों की,
बहुत चीज़ें कराती है, और आज स्पेशली हमारे पास 12 इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ और 22 नेशनल यूनिवर्सिटीज़ आई हुई हैं एक ही इस पे। ये हमने सारे लोगों पे इनविटेशन ओपन रखा था, बहुत लोग आए, बहुत बच्चे आए, बहुत फ़ायदा हुआ। IDP आया हुआ है हमारे पास। IDP इज़ दी ओनली ऑर्गेनाइजेशन हु होल्ड्स दीज IELTS एग्जाम्स इन इंडिया, तो उनके साथ हमारा कोलैबोरेशन है, सो दे वर वेरी नाइस। सो प्री काउंसलिंग सेशंस वर आल्सो देयर। सो इस तरह से बच्चे दे वेरी हैप्पी, आई स्पोक टू द चिल्ड्रन, तो बहुत खुश हैं बच्चे पेरेंट्स कि उनके लिए ये करियर काउंसलिंग एंड यूनिवर्सिटी को एक जगह लाया गया जो उनके लिए हेल्पफुल रहेगा। वी हैड चिल्ड्रन फ्रॉम DPS खन्ना, वन बस फुल ऑफ चिल्ड्रन, अबाउट 45 चिल्ड्रन DPS पटियाला से हमारे पास बच्चे आए हुए थे, हमारे यहाँ राजपुरा के मुकुट से बच्चे आए हुए थे, वॉकिंग्स तो बहुत ही आए हुए थे, वो तो अलग अलग स्कूल से, बिकॉज हमने ये सबके लिए ओपन रखा था। अगर हम किसी को इतने सारे यूनिवर्सिटीज़ को एक छत के नीचे DPS राजपुरा में ला पाए तो बाकी इसका एडवांटेज सभी को मिलना चाहिए। तो इस तरह से बहुत लोग आए हुए थे, मतलब अलग अलग स्कूल से तो इंडिविजुअली विद पेरेंट्स बहुत ही आए हुए थे, बट एज अ स्कूल ये तीनों स्कूल हमारे पास आए हुए थे। कैसा रिस्पॉन्स रहा? वेरी नाइस, आई वॉज वेरी हैप्पी कि बच्चों को बहुत अच्छा लग रहा था। मैंने कई बच्चों से बात की, पटियाला के बच्चों से, मुकुट के बच्चों से, तो दे वर फीलिंग कि यस मैम कुछ तो हमें समझ में आया कि हाँ हम किस डायरेक्शन में जाएं। सब लोगों ने उनके नंबर्स वगैरह लिए होंगे, डायरेक्टली उनसे टच में रहेंगे। हमारा काम था एक प्लेटफॉर्म देना जिससे बच्चों को आगे कुछ गाइडेंस मिल सके। सो आई एम श्योर जो हमने आज ऑर्गेनाइज़ किया इट्स गोइंग टू रियली हेल्प देम इन फ्यूचर। फर्स्ट टाइम, इनफैक्ट मुझे नहीं लगता राजपुरा में हुआ होगा, बिकॉज इस तरह की इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी स्कूल्स में नहीं आती हैं। जनरली दे होल्ड दीज सेशंस इन ऑल इन 5-star होटल्स, और वहाँ पे लोगों को इनवाइट किया जाता है। स्कूल में आना और राजपुरा में, तो मुझे लगता है राजपुरा के ट्राई सिटी के किसी स्कूल में आके ऑर्गेनाइज करना ही तो मुझे लगता है पहली बार ही हुआ है। एंड वी बीन सक्सेसफुल एंड वी वेरी प्राउड ऑफ दैट। आगे भी कंटिन्यू करेंगे 100%। हमारा अपने स्कूल के बच्चों के लिए तो काउंसलिंग सेशन चलता ही रहता है, मतलब जो भी हमारे ग्रेड 12 में आते हैं उनकी हम वन ऑन वन काउंसलिंग कराते हैं, पेरेंट्स की काउंसलिंग हम कराते हैं, वो तो एक अलग प्रोसीजर चलता ही रहता है, वो काउंसलिंग है। ये है अलग अलग यूनिवर्सिटी से मिलना और उनके बारे में जानना, उनका फी स्ट्रक्चर, उनका प्रोसीजर्स ऑफ एडमिशंस, ताकि वो अपनी चॉइसेस कर सके कि हाँ ये हमारे लिए ठीक है, ये हमारे लिए ठीक नहीं है, वो अपने एक चॉइस कर पाए। स्टूडेंट को कोई मैसेज देना चाहेंगे अपने स्कूल के या जो और भी स्टूडेंट्स आए उनको भी मैसेज देना चाहेंगे? Children, I think all the children are the same. They all are confused at this stage and there's a lot of pressure from everywhere that they must perform and they must get into some professional course. My advice and my message to the children would be that reach out. The adults, whether your teachers, parents, anybody, they will help you. But you reach out, you speak. Don't be in your own world. Don't stay with the phones and all. Talk to your parents, talk to your teachers. Ma'am, I need help. And they'll be surprised how much help the adults can give.